Hello student, this is Amit Gaurav sir and I am taking today's topic that is beekeeping for the ninth class. Okay, let's start. So जो beekeeping है, it is also known as a apiculture. Okay, see the apis. Okay, ये जो नेम है apis, ये नाम है bees के. तो उसी से ये वर्ड आया है apiculture. जो beekeeping है वो किसके लिए की जाती है? See, it is done for obtaining honey, wax and other substances. जो हनी है, ओके, ये मेडिसिनल वैल्यूज के लिए भी जाना जाता है. डाइजेशन हो गया, डिसेंट्री हो गई, वॉमिटिंग हो गई, तो इस सब के लिए जो हनी एज अ रेमेडी बोलकर यूज किया जाता है. हमारा जो ब्लड है उसके प्यूरिफाई करने में भी हनी बहुत यूज होता है. ओके, इसीलिए हनी को हम ब्लड प्यूरिफायर ऐसा बोलते हैं. आज ही बहुत से ऐसे लोग हैं जो सुबह उठते ही एक प्याला गर्म पानी का लेते हैं और उसमें एक चम्मच हनी मिलाकर रोज पीते हैं. Honey is rich in iron and calcium. Okay, and it also helps in the growth of a human body. ये जो हमारी ह्यूमन बॉडी है इसकी ग्रोथ में भी ये हेल्प करता है. Okay, see, जो बी कीपिंग है, ओके, इट इज ए लो इन्वेस्टमेंट इंटरप्राइजेस. बेशक अगर आपके पास बहुत कम कैपिटल हो, बहुत कम सम या फिर मनी हो, तो उसको भी लेकर आप बी कीपिंग स्टार्ट कर सकते हैं. एंड इट एक्ट एज ए सोर्स ऑफ एक्स्ट्रा इनकम टू अवर फार्मर्स. जो हमारे फार्मर है उनके लिए एक्स्ट्रा इनकम का भी एक काम करता है. सी, एंड दिस बीस, ये जो बी कीपिंग में जो बीस जो मधुमक्खियां है, इट आल्सो हेल्प्स इन ए क्रॉस पोलिनेशन. ओके, ये पॉलिनेशन में बहुत हेल्प करती है. ऐसा बोला जाता है कि वर्ल्ड में आउट ऑफ टोटल पॉलिनेशन 90% ऑफ द पॉलिनेशन इज डन बाय द बीज. अगर सपोज पूरी वर्ल्ड में से, ओके, अगर पूरी की पूरी बीज वाइप आउट हो गई, खत्म हो गई, तो जो ह्यूमन है, ओके, विदाउट बीज ह्यूमन कैन ओनली सर्वाइव फॉर ओनली 4 years. ओके, ये एक साइंटिफिक स्टडी किया गया था उस पर से, वैसे बराबर है. सो दिस इज अबाउट दी बी कीपिंग. अभी बी कीपिंग में कुछ टॉपिक्स हैं. उन टॉपिक्स को हम वन बाय वन देखेंगे. जो पहला टॉपिक है प्रोडक्ट ऑब्टेन फ्रॉम दी एपीकल्चर. जो एपीकल्चर है उससे हम कौन कौन से प्रोडक्ट मिलते हैं उसके बारे में हम देखेंगे. एपीकल्चर में से हमको हनी मिलता है, वैक्स मिलता है, प्रोपोलिस मिलता है, वी आल्सो गेट रॉयल जेली, और उसके बाद हमको बी वेनम भी मिलता है. तो सबसे पहले है हनी. हम सबको पता है हनी इज स्वीट इन टेस्ट. इट इज अ विस्कस एडिबल फ्लूइड एंड इट कंटेन्स शुगर एंड वाटर. ओके, इसमें मॉइस्चर भी होता है, वाटर एंड मॉइस्चर, इट इज सेम थिंग. इट आल्सो कंटेन्स सम मिनरल्स, विटामिन्स, अमीनो एसिड, एंजाइम्स एंड पोलन्स. ओके, सी, वर्ल्ड में हनी एक ऐसा मटेरियल है जो कभी भी स्पॉइल नहीं होता. ओके, हनी कभी भी स्पॉइल नहीं होता है, ये आपको याद रखना है. सी, हनी में देखो कौन कौन सी, वी हैव लेविलोस, डेक्सट्रोस, सुक्रोस और डेक्सट्रिन नाम की शुगर मिलती है, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अस. इसमें देखो कौन कौन से मिनरल, वी हैव कैल्शियम, आयरन, फॉस्फेट एंड मैग्नीज. इसमें इंपॉर्टेंट विटामिन भी है. ओके, दैट नेम यू कैन सी है, बराबर है. नाउ, जो कलर है, फ्लेवर है या फिर ऑर्डर है हनी की, ओके, जो हनी का कलर, फ्लेवर, ऑर्डर है, किस पर डिपेंड होता है? इट डिपेंड ऑन द फ्लावर. ओके, जो हनी है, ओके, उसकी जो कलर, फ्लेवर और ऑर्डर है ये फ्लावर्स के ऊपर डिपेंड होता है. और ऐसा माना जाता है कि इट इज साइंटिफिकली कैलकुलेटेड दैट कि 1 kg of honey gives us 3200 calories of energy. Okay, that much amount of energy we can get from the 1 kilogram of honey. Okay, now we will move to the next product, that is a bee wax. See, जो बी वैक्स है, ओके, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है
वो है 140 फ़ारेनहाइट। अगर आप लोगों को होमवर्क है कि अगर 140 फ़ारेनहाइट का डिग्री सेल्सियस में कितना आएगा, ओके, ये आप लोगों ने मुझे बताना। सी, जो बी वैक्स है इट इज सिक्रेटेड बाय द वैक्स ग्लैंड ऑफ वर्कर बीस। ओके, देखो ये जो बी है इनके कुछ टाइप्स हैं जिनको हम आगे जाकर देखेंगे। उनमें एक आता है वर्कर बी। तो ये जो वर्कर बी है इनके अंदर जो वैक्स ग्लैंड होती है वहां से ये बी वैक्स सिक्रेट होता है। और इसका जो इस्तेमाल है, इसका इस्तेमाल किया जाता है फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ ए हाइव्स। ओके, ये जो बीज है इनका जो घर है, ओके, इनका घर है उनको हम बोलते हैं बी हाइव्स। इट इज ऑल्सो यूज इन द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ कॉस्मेटिक्स हो गए, कोल्ड क्रीम्स है, शेविंग क्रीम्स है, पॉलिशेस है, कैंडल्स है, कॉन्टिनमेंट्स है, लिपस्टिक है, लुब्रिकेंट्स है, ओके, फिर मॉडलिंग वर्क में इन सब में बी वैक्स का इस्तेमाल किया जाता है। बराबर है। अगर आप लोगों ने सपोज कभी रॉ हनी अगर खाया होगा, ओके, रॉ हनी, बराबर है, तो उसको खाने के बाद, ओके, हमारे मतलब मुंह के अंदर एक च्युइंगम टाइप मटेरियल आ जाता है, उसी को हम बी वैक्स बोलते हैं। सी, अगर आप विकिपीडिया सर्च करो, ओके, तो विकिपीडिया में बी वैक्स को फर्स्ट प्लास्टिक भी बोला गया है। ओके, इट इज आल्सो नोन एज द फर्स्ट प्लास्टिक। कौन सा? बी वैक्स। इसके कुछ अलग प्रोडक्ट्स भी है जिसमें प्रोपोलिस और बाम्स आता है, और लास्ट वाला है पॉइजन ऑफ ए बी। ओके, इसकी आयुर्वेदिक और होम्योपैथिक बहुत सारी वैल्यूज, या फिर इनमें इनका इस्तेमाल भी किया, किसका? पॉइजन ऑफ बी। सी, इसका जो पॉइजन है बीस का, इट हैज एंटी कार्सिनोजेनिक वैल्यूज। ओके, ये जो पॉइजन है इसको एंटी कार्सिनोजेनिक वैल्यूज है। मतलब क्या कि अगर आप कोई भी बी से डंक लगवा लो तो कैंसर होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। ओके, और इसीलिए पॉइजन ऑफ द बी है, इसका आयुर्वेदा में और होम्योपैथी में बहुत इंपॉर्टेंस है। नाउ वी विल मूव टुवर्ड नेक्स्ट। नाउ वी विल सी दी वैरायटीज। ओके, जो हनी बीज है उनकी वैरायटीज के बारे में हम देखेंगे। सी, अभी ये जो हनी बी है इसकी कुछ इंडिजीनियस वैरायटी है और कुछ एग्जॉटिक वैरायटी है। बहुत सारे बच्चे इन वर्ड में कंफ्यूज। सी, इंडिजीनियस मतलब जो हमारे लोकल एरिया में या फिर हमारे लोकल स्टेट में या फिर नेशन में मिलती है। एग्जॉटिक मतलब ये हमारे स्टेट या फिर एरिया में नहीं मिलती, इसको एग्जॉटिक। जनरल तरीके से जो इंडिया में मिलती है उसको इंडिजिनियस बोलेंगे, जो इंडिया के बाहर है उसको एग्जॉटिक बोलेंगे। अब इंडिजिनियस वैरायटीज में देखो कौन कौन है। वी हैव एपिस सेरेना इंडिका, जिसको हम इंडियन बी बोलते हैं। एपिस डॉर्साटा, जिसको रॉक बी बोलते हैं। एपिस फ्लोरी, जिसको हम क्या बोलते हैं? लिटिल। बराबर है। उसके बाद में देखो एक्सोटिक वैरायटीज कौन से? वी हैव एपिस मालिफेरा, जिसको हम यूरोपियन या फिर इटालियन बी बोलते हैं। देखो इटालियन बी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। उसके बाद में है एपिस एडमसोनी, जिसको हम साउथ अफ्रीकन बी भी बोलते हैं। इंडिया में, ओके, बेसिकली इंडिया में जनरली इटालियन बी को डोमेस्टिकेटेड ज्यादा तौर पर किया जाता है। उसके पीछे कुछ रीजन है। ये जो बीज है इटालियन बीज, इनका नेचर कैसा है? जेंटल है। okay? मतलब इनके शांत स्वभाव की है। उसके बाद में है दे हैव गुड कैपेसिटी ऑफ हनी कलेक्शन, वो अच्छे तौर पर हनी कलेक्ट कर लेती है। दे हैव गुड एबिलिटी टू प्रोटेक्ट इटसेल्फ फ्रॉम द एनिमीज, मतलब एनिमी से खुद का बचाव भी बहुत अच्छे से कर लेती है। और इसकी जो क्वीन है वो क्या है? प्रोलिफिक। प्रोलिफिक मतलब ज्यादा नंबर पर वो खुद के बच्चों को जन्म देती है वगैरह वगैरह, उसको प्रोलिफिक बोलते हैं। ओके, एंड दिस इज अबाउट द इंडिजिनियस वैरायटीज एंड एक्सोटिक वैरायटीज। मैं फिर से कहूंगा, इन दोनों वर्ड्स को एक बार अच्छे से समझ लेना। इंडिजिनियस मतलब जो इंडिया में मिलते हैं, और एक्सोटिक मतलब जो इंडिया से बाहर है। उसके बारे में हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में देखेंगे, दैट इज द कॉलोनी एंड कास्ट ऑफ ए हनी बी। ओके, ये जो कॉलोनी है या फिर इनके अंदर जो कास्ट है उनके बारे में देखेंगे। सी, जो हनी बीज है दीज आर वेरी सोशल इंसेक्ट। ओके, मतलब वो घुल मिलकर रहने वाले। ओके, एंड दे गिव्स अस वेरी गुड एग्जांपल ऑफ ए टीम वर्क एंड डिवीजन ऑफ ए लेबर। डिवीजन ऑफ ए लेबर मतलब क्या?
कि इन सब में हर एक का काम अच्छे से बटा हुआ है। ओके, अगर काम अच्छे से बटा हुआ हो तो काम करने की एफिशिएंसी बहुत बढ़ जाती है, और इससे आने वाला जो रिजल्ट है वो भी बहुत बढ़िया हो। जो बीज का जो नेस्ट है उसको हम बी हाइव ऐसा बोलते हैं। ओके, और ये हमेशा कॉलोनी में ही रहती है, ग्रुप में रहती है, कभी भी आपको कहीं भी अकेली नहीं मिलेगी। अभी जो कॉलोनी है, सपोज यहाँ पर एग्जांपल दिया गया इटालियन बी का, कि जो कॉलोनी है इटालियन बी की, देखो अभी इसमें क्या होगा, इट हैज वन क्वीन, 40,000 से लेकर 1 लाख तक वर्कर्स हो गए, और उसके बाद में 300 से मतलब अप टू 300 तक इसमें ड्रॉ होंगे। यू कैन से देयर डायग्राम हियर। अगर आप इनके डायग्राम को अच्छी तरीके से देखो, ओके, तो साइज है जो क्वीन का, इट इज समहाउ लार्जेस्ट। ओके, जो वर्कर है इसका सबसे छोटा साइज है, स्मॉलेस्ट वन, और जो ड्रोन है इन दोनों के बीच में, बराबर है। देखो, सबसे पहले हम देखेंगे क्वीन के बारे में। इट इज लार्जर इन साइज, इट हैज वेरी स्ट्रॉन्ग लेग्स, देखो इसके जो लेग है वो स्ट्रॉन्ग होते हैं। इट इज ऑल्सो नोन एज ए मदर ऑफ द कॉलोनी। ओके, इसको जो उनकी कॉलोनी है इसका मदर बोला जाता है, क्यों? क्योंकि इसका काम क्या है, टू ले एग्स, अंडे देना। ओके, ये अंडे देती है, कितने देती है? इट गिव्स नियरली 2000 एग्स पर डे ड्यूरिंग ए सीजन, मतलब एक दिन में 2000 तक अंडे ये दे देती है। ओके, सी, इट लेस बोथ फर्टिलाइज एंड अनफर्टाइल एग्स, मतलब ये फर्टिलाइज और अनफर्टाइल एग दोनों को ये लेकर, जो फर्टिलाइज है दिस, यहाँ से हमको मिलती है वर्कर्स, और जो अनफर्टिलाइज्ड एग है यहाँ से हमें मिलते हैं ड्रोन्स, बराबर है। सी, जो फर्टिलाइज है दिस आर डिप्लॉयड सीन बाय द ट्वेन, और जो अनफर्टिलाइज्ड एग है वो हैप्लॉयड होते हैं व्हिच कैन बी डिनोटेड बाय दिस सिंबल। जो ह्यूमन है, ये ह्यूमन में हम सब मेल और फीमेल, हम क्या होते हैं, डिप्लॉयड होते हैं, बराबर, मतलब टू या टू। लेकिन जो बीज है उसमें थोड़ा उल्टा है, इसमें जो फीमेल है वो डिप्लॉयड होंगी, लेकिन इसमें जो मेल है, ओके, मेल माने तो कौन, ड्रोन, ये ड्रोन कैसा होगा, इसमें हैप्लॉइड। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद में है ड्रोन। सी, दीज आर हैप्लॉइड एंड दीज आर फर्टाइल मेल। ओके, ये कौन है, हैप्लॉइड है और फर्टाइल मेल है, याद रखना है। हैप्लॉइड माने तो इसमें सिर्फ स्मॉल ईएन होता है, ना कि टू। दीज आर लार्जर इन साइज देन वर्कर। ओके, ये वर्कर से बड़े होते हैं साइज में, और क्वीन से छोटे होते हैं। ये फूड वगैरह गैदर करने का काम बिल्कुल नहीं करता है, लेकिन ये बहुत वोरेशियसली खाना खाते हैं, वोरेशियसली मतलब बहुत ज्यादा, मतलब दिन भर खाना खाते हैं। ड्रोन्स आर स्टिंगलेस। ओके, मतलब ये स्टिंग मारने का काम भी नहीं करते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट भाई साहब, अगर जिंदगी हो तो ड्रोन भी सी, इनका काम देखो क्या है। दे मेट विथ क्वीन, एक क्वीन के साथ मेटिंग करने का काम करते हैं, एंड रिमेन इन कॉलोनी टू स्लीप एंड ईट ओनली। ओके, कॉलोनी के अंदर क्या करेंगे, सोएंगे और खाना खाएंगे, दैट इज द ओनली रोल ऑफ ए ड्रोन। ओके, सोना, खाना खाना और मेटिंग करना क्वीन के साथ, ठीक है, दैट इज अबाउट द ड्रोन। उसके बाद में आती है वर्कर। देन वी हैव वर्कर्स। सी, अभी ये जो वर्कर है दिस आर डिप्लॉयड एंड दिस आर स्टराइल फीमेल। ओके, ये वर्कर जो है ये डिप्लॉयड होती है, और ये क्या, स्टराइल मतलब ये फिर से रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती, ये साइज में सबसे छोटी होती है, और इनकी जो लाइफ है दिस लाइफ फ्रॉम 3 to 12 months। सबसे इंटरेस्टिंग बात इसमें ये है कि इनका जो रोल है इट चेंजेस विद द एजेस, मतलब जैसे इनकी एज बढ़ती है इनका रोल भी चेंज होता जाता है। ओके, वी कैन, हम इनके रोल के बारे में आगे देखने वाले। एंड दीज आर द मोस्ट एक्टिव मेंबर ऑफ द कॉलोनी। कॉलोनी की सबसे एक्टिव मेंबर कौन है, ये वर्कर बीज है, इसलिए देखो इनका नाम भी दे दिया वर्कर बीज। वर्कर मतलब काम करने वाली। अभी इनमें कुछ इंपॉर्टेंट ग्लैंड्स और कुछ इंपॉर्टेंट बॉडी पार्ट्स, इनके सब फंक्शन हमारे सामने दे दिए। ये देखो, सबसे पहले देखो कौन सी, हाइपोफैरेंजियल ग्लैंड। इसका काम क्या है, बी मिल्क सिक्रेट करना।
ओके, हनी बी में देखो जो हमारा नॉर्मल मिल्क लगता है, सब मिल्क भी हमको मिलता है। ओके, हनी हाइव में, तो उसको बोलते हैं बी मिल्क। उसके बाद में वैक्स ग्लैंड है। ओके, इसका वैक्स बनाने में इसके बाद में पोलन बास्केट होता है इनके पास। ओके, टू देयर हिंड लेग्स। देखो हिंड लेग्स क्या है, सपोज करो कि ये एक हनी बी एग्जाम्पल है। ओके, तो इसके जो आगे वाले जो पैर है इसको हम बोलेंगे फोर लेग, और इसको पीछे वाले जो लेग है इनको बोलेंगे हम हिंड लेग। तो इनके हिंड लेग है, यहाँ पर क्या होते हैं, पुलन बास्केट। ऑब्वियसली पुलन बास्केट का नाम भी समझ जाएगा, कलेक्शन होता है पुलन, काम क्या है इनका, पुलन को कलेक्ट करना। दे हैव सकिंग टाइप ऑफ ए माउथ पार्ट, okay, which is used for collecting the nectar, and sting at the tip of abdomen। मतलब इनके एब्डोमेन के पीछे यहाँ पर क्या होती है, स्टिंग होती है। स्टिंग का एक ही काम है, डिफेंस करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। Okay, और तो हमने देखा था कि ये जो वर्कर बीज है इनका जो काम, ओके, इनकी एज के हिसाब से चेंज होते रहता है, बराबर है। तो देखो now इसके बारे में देखेंगे। सबसे पहले जो वर्कर बी है, 0 से लेकर तीसरे दिन तक इनको हम स्कैवेंजर बीज के नाम से जानते हैं। इनका एक ही काम है, ओके, जो हाइव है, इनकी जो कॉलोनी है, उसकी वॉल और फ्लोर को क्लीन करना, जो एम्प्टी वॉल और फ्लोर इनको क्लीन करना, ताकि वो फिर से रीयूज हो पाए। ओके, 3 दिन के बाद, मतलब सॉरी, चौथे दिन के बाद में इनको नर्स बी के नाम से पुकारा जाता है, फिर जाना। तो देखो इनका काम क्या है, दे फीड द एंटायर ग्रुप, मतलब उनका जो भी पूरा का पूरे लोग पॉपुलेशन है उसको फीड करने का काम ये करते हैं। 7वें दिन के बाद में ये जो नर्स बी है, ये रॉयल जेली बनाने का काम करती है। कि क्या बनाने का, रॉयल जेली। अभी सर ये रॉयल जेली क्या है, ये जो रॉयल जेली है इसका काम होता है, सॉरी, इट इज यूज टू फेड टू द क्वीन। ओके, जो क्वीन है उसको खाना खिलाने के लिए रॉयल जेली का इस्तेमाल होता है, या फिर जो फ्यूचर क्वीन है, क्वीन बीज है, उनको भी। एंड इट आल्सो परफॉर्म द गार्ड ड्यूटीज। ओके, जो हाइव है उसकी गार्ड ड्यूटीज का भी एक काम, वो नर्सेस। उसके बाद में आती है फील्ड बीज, जिसको हम फोरेजिंग बीज के नाम से भी जानते हैं। देखो इनका काम का है, काम क्या है, टू एक्सप्लोर द नेक्टर, नेक्टर को एक्सप्लोर करना, नेक्टर को कलेक्ट करना, पोलन और प्रोपोलिस को कलेक्ट करना। और जो नेक्टर है इसको हनी में चेंज करने का भी काम ये करती है। कौन करती है, फील्ड बीज। सी, वी आर सीइंग द टाइप्स ऑफ द वर्कर बीज। इसके 3 टाइप्स है, स्कैवेंजर बीज, नर्स बीज है, और फील्ड बीज। क्लियर है। इसके बाद में we have the next topic, that is management of high yields of honey। अभी हनी की, के हनी की अच्छी उत्पाद आने के लिए, यील्ड आने के लिए हमको क्या क्या मैनेजमेंट करनी पड़ती है। बढ़िया। हनी के कमर्शियल प्रोडक्शन के लिए हम किसकी स्टैब्लिशमेंट करते हैं, अपायरीज की स्टैब्लिशमेंट करते हैं। ओके, अभी अपायरीज क्या है, दिस आर द प्लेस वेयर हनी, वेयर बी हाइव्स, मतलब वुडन बॉक्सेस से जो बी हाइव्स बनाए जाते हैं उनको इंस्टॉल किया जाता है। उस एरिया को हम बोलते हैं अपायरी। ओके, और अच्छी हनी की क्वालिटी आने के लिए, अच्छी यील्ड आने के लिए कुछ पॉइंट्स हैं, ओके, जिनको हमको ध्यान में रखना पड़ता है। हर एक पॉइंट को हम अच्छे से देखेंगे। सबसे पहला वाला पॉइंट है पास्चरेज, क्रॉप या फिर फ्लोरा। ओके, हम सबको पता है जो क्वालिटी या फिर टेस्ट होता है हनी का, वो किस पर डिपेंड होता है, फ्लावर पर, मतलब फ्लोरा पर, पास्चरेज पर, ऑर्किड्स। ओके, तो फ्लावरिंग प्लांट की जैसे कि देखो मैंगो हो गया, कोकोनट हो गया, आलमंड है, टैमरिंड है, बेर है वगैरह वगैरह, बहुत सारे ऐसे प्लांट हमारे यहाँ पर दिए गए। अगर इनके दरमियान, ओके, या फिर इनके बीच में या फिर इनके सराउंडिंग में अगर हम अपाइरिस की इंस्टॉलमेंट करें, तो हनी की बहुत अच्छी क्वालिटी और अच्छी यील्ड आने की संभावना बढ़ जाती है।
बराबर है। उसके बाद में देखो कौन सा है, बी हाइव। क्या है, बी हाइव। अभी इंडिया में क्या है, जनरल इंडिया में 3 टाइप्स के आर्टिफिशियल बी हाइव्स का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, कौन कौन से, देखो, लाइनस्टॉक है, न्यूटन है और जियोलिका है। ओके, इसमें से जो पहले दो है, इसका हम प्लेन्स में, जो पठारी प्रदेश है वहां पर इन दोनों का इस्तेमाल किया। और जो तीसरा वाला बी हाइव का जो टाइप है, इसका इस्तेमाल हम हिली एरियाज में करते हैं। ओके, देखो, हम जो तीनों हाइव्स है इनके नाम हमको पता है। सी, वी आर सीइंग द मैनेजमेंट ऑफ द व्हाट, वी आर सीइंग द टॉपिक मैनेजमेंट ऑफ हायर रेट ऑफ हनी। इसमें का तीसरा टॉपिक है अपायरी लोकेशन। ओके, जो अपायरी है उसको कौन सी लोकेशन में हमको इंस्टॉल करना चाहिए। सी, इट शुड बी सेट इन लोकेलिटी रिच इन वेजिटेशन, स्पेशली फ्लावरिंग प्लांट। मतलब ज्यादा जहाँ पर जो प्लांट्स वगैरह बहुत ज्यादा हो, स्पेशली कौन से प्लांट हो, फ्लावरिंग प्लांट, वैसे लोकेलिटी या फिर वैसे एरिया में हमको अपायरिस को सेट करना चाहिए। जो अपायरी है उसको अच्छी से सनलाइट मिलनी चाहिए ड्यूरिंग मॉर्निंग एंड ड्यूरिंग इवनिंग, और दोपहर के टाइम को उसको थोड़ा शेड भी क्या मिलना चाहिए। अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर भी होनी चाहिए, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एंड दे मस्ट हैव द ओपन स्पेस इन फ्रंट ऑफ देयर हाइव्स। मतलब जो अपायरी है वहाँ पे बहुत अच्छा ओपन स्पेस होना चाहिए। these are the points should one should remember for choosing the apiary location. उसके बाद आता है हनी फ्लो पीरियड या फिर सीजन। अभी देखो, हनी फ्लो पीरियड क्या होता है, द टोटल टाइम ड्यूरिंग विच हनी बीज कलेक्ट नेक्टर एंड पोलन। मतलब जो टाइम जिसके दरमियान ये जो हनी बीज है ये नेक्टर और पोलन को जो कलेक्ट करती है उसको हम बोलते हैं हनी फ्लो पीरियड। बराबर है। और हमको पता है कि अच्छे से हनी गैदर करने के लिए हमको इनको बहुत अपायरिस को बहुत अच्छे लोकेशन पर क्या इंस्टॉल करना चाहिए, जहाँ पर क्या होने बहुत सारे फ्लावरिंग प्लांट्स होने चाहिए। यहाँ पर आपको जो हनी फ्लो पीरियड इसकी डेफिनेशन अच्छे से करनी है। कितना तक ना है कि ऐसा टाइम है आपके जिसके दरमियान जो हनी बीज है क्या कलेक्ट करती है, नेक्टर को और पोलन को कलेक्ट करती है। उसके बाद में देखो नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, स्वार्मिंग या फिर रिप्रोडक्शन। जो स्वार्मिंग है वो जनरली जो हनी बीज कब करती है, स्प्रिंग सीजन में करती है। कौन सीजन में, स्प्रिंग सीजन में। और स्वार्मिंग के लिए जो नई क्वींस है, ओके, जो यंग क्वीन होती है वो ज्यादातर के कुछ वर्कर बीज के साथ अपना छत्ता छोड़ देती है और नए शेल्टर को ढूंढने के लिए निकल पड़ती है, उसी यंग क्वींस। इसके बाद में जो लास्ट टॉपिक है दैट इज सिलेक्शन ऑफ वैरायटी ऑफ हनी बी एंड द साइट लोकेशन। सिलेक्शन ऑफ वैरायटी ऑफ हनी बी एंड साइट सिलेक्शन फॉर बी कीपिंग, ये भी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको इनमें से ओके, स्वार्मिंग वाला पॉइंट, हनी फ्लो वाला पॉइंट, उसके बाद अपायरी लोकेशन वाला पॉइंट है, देन वी हैव बी हाइव और पास्चरेज, इनको अच्छे से पढ़ना है। एग्जाम में they can ask the direct question regarding this. And the last topic that we have, the last topic that we have, that is diseases and enemies of honeybees. Okay, honeybees है उन पर कौन से डिसीजेस आते हैं। सी, जो honeybees है वो कॉमनली इन्फेक्ट होती है बाई वायरसेस, बैक्टीरिया, फंगी एंड प्रोटोजोआ। इसमें से कुछ डिसीजेस है इसके बारे में हमने यहाँ पर दिया है। जो ब्लड फॉल है इट इज कॉज्ड बाय द फंगी नेम स्किजोमाइसिट्स। ओके, जो ब्लड फॉल है एक फंगी की वजह से उसका नाम कौन सा है, स्किजोमाइसिट्स। उसके बाद में देखो वी हैव नोसेमा डिसीज, इट इज कॉज्ड बाय द प्रोटोजोआ नेम नोसेमा अपिस। And then we have amoeba disease, which is caused by Vulcanphia maleficium. Okay, it is also a protozoa. This is all about the diseases. Okay, on the see, if we
अगर हमको हनी बेस का, अगर हमको हनी का जिससे प्रोडक्शन चाहिए, तो जो हनी बेस है वो डिसीज फ्री होनी चाहिए। अगर वो डिसीज फ्री होगी तो ज़्यादा एफिशिएंटली वर्क करेंगे, और जो हनी का यील्ड आएगा बहुत बढ़िया है। And therefore we must know this. I think we have completed all these topics, and I have covered all the important topics from this part. So this is my first lecture. I think I hope you all like it, and I request you all just make some feedback. Okay, अगर आपके पास आपको कुछ लगे कुछ आप improvise कर सकते हो, then you can give me some feedback on the comment section or ठीक है। So thank you and share this notes with your friend. Okay, I hope I will meet you soon. ठीक है, आज के लिए यहाँ तक ही करेंगे। Thank you.